In the last class, what we have discussed, that how to decide a number is to be rational or irrational. Two criteria we have to decide. First criteria kya tha? Ki any number which can be expressed in the form of p by q is called rational number, and which cannot be expressed in the form of p by q is called irrational. And second criteria, that if we perform the decimal expansion of the number, if the decimal expansion of the number is terminating or non-terminating recurring, then it is called rational number. And if the decimal expansion of the number is non-terminating recurring, then it is called irrational number. ठीक है? Is any doubt in that part? Any doubt? Now next we discuss, without actually doing the long division, मतलब division process करे बिना, कैसे पता करना है कि number rational है या irrational? क्योंकि हमने criteria तो बोल दिया कि एक ऐसा number जिसका decimal expansion यदि terminating या non-terminating recurring होता है तो rational number है, और जिसका decimal expansion non-terminating recurring है, non-terminating non-recurring है, तो वो irrational है. But that we have decided on the basis of performing the long division process. यदि division process करेंगे उसके basis पे हमें पता चलेगा कि वो terminating है या non-terminating है, या फिर non-terminating recurring है या non-terminating non-recurring है, वो तब पता चलेगा. But now without doing the actual long division process, how to decide that the decimal expansion of the number is terminating or non-terminating recurring? तो वो कैसे decide होगा? Suppose if x is equals to p by q and if q can be expressed in the form of 2 to the power m into 5 to the power n, where n, m and n are non-negative integer. क्या बोल रहा है कि suppose एक number है x जिसको हमने p by q form में represent कर रखा है, और उसका जो denominator है q, उस q को हम किस form में represent कर लें? 2 to the power m and 5 to the power n, where m and n are non-negative integer, then its decimal expansion is terminating. यदि हम q को 2 to the power m, 5 to the power n के form में represent कर सकते हैं, तो उसका decimal expansion क्या होगा? Terminating होगा. और if x is equals to p by q and if q cannot be expressed in the form of 2 to the power m into 5 to the power n, where m and n are non-negative integer, then decimal expansion is non-terminating recurring. I have explained basically two points. दोनों पॉइंट क्या है वापस एक बार रिपीट कर रहा हूं. जैसे एक नंबर मैंने p by q फॉर्म में रिप्रेजेंट कर रखा है, तो जो भी नंबर p by q फॉर्म में रिप्रेजेंट होगा तो वो क्या होगा? रैशनल नंबर होगा. तो रैशनल नंबर का डेसिमल एक्सपेंशन दो तरीके का होता है, आइदर टर्मिनेटिंग और आइदर नॉन टर्मिनेटिंग रिकरिंग. तो अब कैसे, विदाउट डूइंग द लॉन्ग डिविजन प्रोसेस, मुझे कैसे पता करना है कि उसका डिविजन प्रोसेस टर्मिनेटिंग है या फिर नॉन टर्मिनेटिंग रिकरिंग? तो यदि मैं क्यू को 2 टू द पावर m, 5 टू द पावर n के फॉर्म में रिप्रेजेंट कर सकता हूं, तो उसका डेसिमल एक्सपेंशन क्या हो जाएगा? टर्मिनेटिंग. और यदि मैं q को 2 टू द पावर m, 5 टू द पावर n के फॉर्म में रिप्रेजेंट नहीं कर सकता, then its decimal expansion is non-terminating recurring.
क्या हो जाएगा, नॉन टर्मिनेटिंग रिकरिंग। जैसे फॉर एग्जाम्पल, जैसे इस चीज को हम एक एग्जाम्पल के थ्रू एक्सप्लेन करते हैं तो आपको एग्जैक्टली क्लियर हो जाएगा कि कौन सा रेशनल नंबर का डेसिमल एक्सपांशन टर्मिनेटिंग है और कौन सा नॉन टर्मिनेटिंग है, नॉन टर्मिनेटिंग रिकरिंग है विदाउट एक्चुअली डूइंग द डिवीजन प्रोसेस। जैसे देखिए, सपोज इफ आई एम रिप्रेजेंट अ नंबर, एक नंबर लिया मैंने x इज इक्वल्स टू 11 by 225। नाउ चेक वेदर इट्स डेसिमल एक्सपांशन इज टर्मिनेटिंग और नॉन टर्मिनेटिंग रिकरिंग। क्योंकि देखिए ये नंबर रेशनल नंबर है, ये तो कंफर्म हो गया क्योंकि इसको p by q फॉर्म में हमने रिप्रेजेंट किया है। p और q दोनों क्या है, इंटीजर है, q की वैल्यू जीरो नहीं है, तो कंपल्सरी ये रेशनल नंबर हो गया। लेकिन इसका डेसिमल एक्सपांशन अब टर्मिनेटिंग है या नॉन टर्मिनेटिंग, तो या तो पूरा लॉन्ग डिवीजन प्रोसेस करो, तो टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस है। दूसरा तरीका क्या है कि इस q को ऑब्जर्व किया, q क्या है आपका 225। अब हमें क्या करना है, इस 225 का फैक्टराइजेशन करना है और उसको 2 टू द पावर m, 5 टू द पावर n के फॉर्म में रिप्रेजेंट कर सकते हैं या नहीं वो चेक करना है। तो 225 का फैक्टराइजेशन किया तो क्या आया, देखिए पहले 9 है तो 3 से गया तो 7, फिर 5, फिर 3 से गया 15, नहीं एक सेकेंड 25, ठीक है, फिर 5, फिर 5, सो दैट इज q इज इक्वल टू 3 square into 5 square, 3 square into 5 square। तो q कैन नॉट बी एक्सप्रेस इन द फॉर्म ऑफ 2 टू द पावर m into 5 टू द पावर n, so its decimal expansion is non-terminating recurring, its decimal expansion is non-terminating recurring। ये आप by default इस पूरा number, इस number का long division process कैलसी से करके भी चेक कर सकते हैं, तो आप देखेंगे कि इसका डेसिमल एक्सपेंशन कैसा आएगा, नॉन टर्मिनेटिंग रिकरिंग आएगा। तो विदाउट डूइंग एक्चुअल प्रोसेस, लॉन्ग डिवीजन प्रोसेस, हमने डिसाइड कर लिया कि इसका डेसिमल एक्सपेंशन किस तरीके का है। जैसे सपोज एक और एक क्वेश्चन लिया, जैसे हमने x लिखा x = 5/8, तो q की वैल्यू क्या है 8, तो आप q को कैसे लिख सकते हैं, देखिए 8 का फैक्टराइजेशन किया, so 2 4 आया 2 फिर 2, so it can be represented as 2 to the power 3 into 5 to the power 0। अब देखिए m और n की वैल्यू 0 हो सकती है क्योंकि हमने क्या बोला था, m and n आर नॉन नेगेटिव इंटीजर, नेगेटिव इंटीजर नहीं होने चाहिए, पॉजिटिव हो सकते हैं, 0 हो सकता है। तो 8 को हमने कैसे लिख दिया, 2 to the power 3 into 5 to the power 0, तो 5 टू द पावर 0 कैन बी 1, तो ये होगा 8 into 1 8। तो हियर q कैन बी एक्सप्रेस इन द फॉर्म ऑफ 5 टू द पावर n into 2 टू द पावर m, सो इट्स डेसिमल एक्सपेंशन इज टर्मिनेटिंग। इसका डेसिमल एक्सपेंशन क्या हो जाएगा, टर्मिनेटिंग हो जाएगा। इज इट क्लियर, समझ में आया आपको? ठीक है, आप अपनी तरफ से कोई नंबर बताइए जिसमें, जिसको चेक करना हो कि इसका डेसिमल एक्सपांशन टर्मिनेटिंग है या नॉन टर्मिनेटिंग। बुक, टेक्स्ट बुक है अभी आपके पास, 5/82। सो क्यू आपका 82 है, इसको हमने फैक्टराइज किया, देखिए तो ये हो गया 41 अपने आप में आई थिंक प्राइम नंबर है, तो ये हो गया 2 into 41, सो इट कैन नॉट बी एक्सप्रेस इन द फॉर्म ऑफ 2 टू द पावर m, 5 टू द पावर n, सो इट्स डेसिमल एक्सपेंशन इज
नॉन टर्मिनेटिंग रिकरिंग। ठीक है, आपको क्या चेक करना है, आपको डिनोमिनेटर को यदि आप 2 टू द पावर m, 5 टू द पावर n के फॉर्म में रिप्रेजेंट कर सकते हैं तो उसका डेसिमल एक्सपेंशन हो जाएगा नॉन टर्मिनेटिंग रिकरिंग, अदरवाइज उसका डेसिमल एक्सपेंशन क्या होगा, क्या हो जाएगा, टर्मिनेटिंग। यदि उसके फॉर्म में रिप्रेजेंट कर सकते हैं तो टर्मिनेटिंग, नहीं कर सकते हैं तो नॉन टर्मिनेटिंग रिकरिंग। और कोई एग्जांपल बताइए मेरे को दिशा, कोई नंबर बताइए। ओके 98 तो ऑब्वियस ही बात है कि 7 × 7 हो जाएगा तो यू भी नहीं आने वाला, 7 तो आएगा ही नहीं। ठीक है, जैसे मैंने नंबर लिखा 125/441, क्या लिख दिया 125/441, तो Q की वैल्यू क्या है 441, तो इसको फैक्टर इस किया देखिए 441, तो पहले 3 से कैंसिल हुआ, 3 × 3 14 आया, 3 × 4 = 12 7 147, फिर अगेन 3 से कैंसिल किया, सो 3 × 4 = 12, 3 × 9 = आपका 27, देन 7 and then 7. So Q is expressed in the form of 3² × 7². So again, Q cannot be expressed in the form of 2 to the power m, 5 to the power n. So its decimal expansion is non-terminating repeating or non-terminating recurring. Is it clear? ठीक है, जैसे suppose एक और example हम, जैसे suppose x is yes 125, मतलब आप डिनोमिनेटर में 125 लेना चाह रहे हैं, यस, तो 37 डिवाइड बाय 125, जैसे ये ले लिया, तो Q की वैल्यू हो गई 125, तो 125 क्या हो जाएगा देखिए 5, 25, 5, 5, सो इट विल बी 5 टू द पावर 3, तो अब आप इसको ऐसे लिख सकते हैं 2 टू द पावर 0 इंटू 5 टू द पावर 3, हाँ, इट कैन बी, Q कैन बी एक्सप्रेस इन द फॉर्म ऑफ 2 टू द पावर m, 5 टू द पावर n, सो इट्स डेसिमल एक्सपेंशन इज टर्मिनेटिंग। सो विदाउट डूइंग द लॉन्ग डिवीजन, वेदर चेक द डेसिमल एक्सपेंशन इज टर्मिनेटिंग और नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग और रिकरिंग। ठीक है, जैसे एक और एग्जांपल लिया, जैसे फॉर एग्जांपल x is equals to 18/50, ठीक है, तो q की वैल्यू क्या है 50, तो 50 का फैक्टराइजेशन करें, यस, सो q is equals to 2 to the power 1, 5 to the power 2, so 2 to the power 1, 5 square, so q can be expressed and again in the form of 2 to the power m, 5 to the power n, so again its decimal expansion is terminating. Is it clear? So without doing the actual long division, if the prime factorization, basically ye kya hai, if the prime factorization of q is in the form of 2 to the power m, 5 to the power n, then its decimal expansion is terminating. If the prime factorization of q cannot be expressed in the form of 2 to the power m, 5 to the power n, then its decimal expansion is
नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग और नॉन टर्मिनेटिंग रिकरिंग. इज इट क्लियर? कंफर्म?